एक स्टार की जिंदगी का अंत या यूं कहूं सुपरनोवा। तो चलो आज जानते हैं कि सुपरनोवा होता क्या है। सिंपल शब्दों में जब एक स्टार का फ्यूल यानी कि हाइड्रोजन या हीलियम गैसेस जिनसे मेजरली स्टार्स मिलकर बने होते हैं और उन्हीं को वो एज अ फ्यूल यूज करते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन के लिए। लेकिन जब स्टार अपनी लाखों सालों की जिंदगी में ये सारा फ्यूल खत्म कर देते हैं और फिर उसके पास कुछ नहीं बचता न्यूक्लियर फ्यूजन करने के लिए, तो तब वो स्टार अपनी ही ग्रेविटी में दबकर एक्सप्लोड कर जाते हैं और एक सुंदर सा एक्सप्लोजन देखने को मिलता है जिसमें इतनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है कि पूरी गैलेक्सी कुछ समय के लिए इस एनर्जी से जनरेट हुई लाइट के सामने फीका पड़ जाता है। एंड इस इवेंट को कहते हैं सुपरनोवा।